أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ درود پڑھے محمد علیہ وسلم حضرات سامعین سادات و غیر سادات دین اور معرفت امام کے موضوع پر آج ہی ہماری چوتھی نشست ہے ارشاد خداوندی ہے کہ یقیناً یہ میرا سیدھا راستہ ہے اس کی پیروی کرو اور بہت سے راستوں کی پیروی مت کرو اگر تم نے بہت سے راستوں کی پیروی کی تو وہ تمہیں خدا کے راستے سے الگ کر دیں گے اور یہی میرا امر ہے یہی میری وصیت ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ آج کی تقریر میں شروع کرتا ہوں ان الفاظوں کے ساتھ میں نے رات عرض کیا تھا جب بھی قرآن شاہد ہے جب بھی اللہ نے آل محمد کے شان میں کوئی آیت نازل کی تو مسلمانوں کے دل میں شبہات پیدا ہونے لگے یہ قرآن کے الفاظ ہیں کہ جب بھی کوئی آیت نازل ہوئی شان میں محمد آل محمد کے تو پاس بیٹھنے والوں نے یہی سمجھا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے یہ رسول کا کلام ہے یعنی رسول کی نبوت میں بھی شک کرتے تھے آل محمد کا جذب اب دیکھیں جہاں جہاں میری آواز آ رہی ہے جیسے ہی رسول نے اعلان کیا غدیر کا آپ حیران ہوں گے میں سات آیت پڑھتا ہوں آپ حیران ہوں گے یہ سات آیتیں ہیں سورت الحاقہ سورت الحاقہ الحاقہ حق والی سورت کیا نام ہے سورت کا الحاقہ حق والی سورت پتا چلا اس میں کوئی حق کا ذکر ہو رہا تو آواز ہی جب رسول نے اعلان کیا کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا تو کچھ ایسے تھے جنہوں نے کہا یہ خدا نے نہیں بنایا یہ خدا کا کلام نہیں ہے یہ رسول نے اپنے چچا زاد بھائی کو خود حق بنایا بس یہ کہنا تھا اور قدرت کے تیور بدلے اور ارشاد ہوا جیسے یہ کہا کہ یہ رسول کا کلام اللہ کا کلام نہیں ہے اللہ نے نہیں بنایا یہ اپنے چچا زاد بھائی کو رسول نے خود بنایا ہے تو قدرت کی آواز ہے اسے نہیں کہو انہو پھر ارشاد رہا نوجوانوں کے لیے نوجوانوں یہ جو میں آیت پڑھ رہا ہوں ساتھ اس کی تفسیر موسوم نے کی ہے اور یہ تفسیر ہے اصول کافی کی پہلی جلد میں وہی باب 107 کتاب حجت اللہ نے فرمایا جب اللہ نے فرمایا جب کہا کہ رسول نے کہا ہے اللہ کا کلام نہیں ہے تو ارشاد ہوا انہو لقول رسول کریم انہو لکھاؤ رسول کریم نہیں یہ رسول کا کلام نہیں ہے یہ میں نے جبرائیل کے ذریعے بھیجا ہے میں نے یہ جبرائیل کے ذریعے بھیجا ہے وما ہوا بقول شاعر یہ شاعر کا کلام نہیں ہے یہ شاعر کا کلام نہیں ہے قلیل ما تؤمنون لیکن تم میں سے قلیل ایمان کرائیں گے یعنی خدا خود کرا ہے
اکثر ایمان نہیں لائیں گی. قلیل ما تؤمنون, تمہیں سے قلیل جو ہوں گے وہ ایمان لے کر آئیں گے, تمہیں سے قلیل جو ہوں گے. ولا بقول کاہن, یہ کسی نجومی کا کلام نہیں ہے, یہ کسی نجومی کا کلام نہیں ہے. قلیل ما تذکرون, لیکن تم میں سے قلیل نصیحت حاصل کریں گے, ایمان بھی قلیل لے کر آئیں گے اور اس میں سے نصیحت بھی قلیل حاصل کریں گے. تنزیل من رب العالمین, یہ حکم رسول کا نہیں ہے, یہ میں نے نازل کیا ہے, یہ اسی رب کا کلام ہے جو عالمین کا رب ہے. اب دیکھو قدرت کتنی ہے. ولو تقول علینا بعض الاقاویل لاخذنا من بالیمین, اگر کوئی اپنی بات میری طرف منسوب کرتا تو میں اس کا گردن دبا دیتا. بڑا تو نہیں گے, تھوڑی دو تین منٹ کے تکلیف ہو گئی. ولو تقول علینا بعض الاقاویل لاخذنا من بالیمین, اگر کوئی اپنی بات میری طرف منسوب کر دیتا تو میں اس کا دایاں ہاتھ کرتا. ثم لقطعنا منه الوتين, پھر میں اس کی شارک کاٹ دیتا, میں اس کی شارک کاٹ دیتا. پتا چلا اسی کلام سے کہ جو علی کی ولایت کا قائل نہ ہو ولایت وہ واجب القتل. سم لکھتانا من الوتین, اور پھر میں اللہ کی شرح کاٹ دیتا ہوں, میں اللہ کی شرح کاٹ دیتا ہوں. فما منکم من آذن ان واجزین, اور تمہیں کوئی نہیں ہوتا جو رسول کو بچاتا, تمہیں کوئی نہیں ہوتا جو اس کو بچاتا. انہو لتذکرت المتقین, یہ علی متقین کا تذکرہ ہے, علی متقین کا تذکرہ ہے, علی متقین کا تذکرہ ہے. ارے سوا جناب علی کے کوئی ہے ہی نہیں جو امام المتقین ہو. وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةُ الْمُتَّقِينَ, اور یاد رکھے کہ یہ علی جو ہے یہ متقین کا تذکرہ ہے. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ كَاذِبِينَ, لیکن میں اللہ اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ تمہیں اکثرت ایسی ہے جو علی کو جھٹلائے گی, تمہیں اکثرت ایسی ہے جو علی کو جھٹلائے گی. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ لِلْكَافِرِينَ, یقیناً میرا علی کافروں پر حسرت ہے, میرا علی کافروں پر حسرت, یقیناً میرا علی کافروں پر حسرت ہے. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ, میرا علی حق الیقین ہے, انہو لحق الیقین, میرا علی حق الیقین ہے, یقین نہیں حق الیقین. دیکھیں تین یقین ہوتے ہیں, علم الیقین, عین الیقین, حق الیقین. علی نام ہے حق الیقین کا. ہم نے دھواں دیکھا, ہم نے سمجھا کہ کہیں آگ لگ گئی ہے, یہ ہے علم الیقین. ہم جب قریب پہنچے آگ کو دیکھا, یہ ہے عین الیقین. اگر ہم آگ میں کود پڑے یہ حق الیقین. علی ہے حق الیقین, قرآن کہہ رہا ہے, تفسیر موسوم نے کی ہے, امام نے کی ہے, کسی مولوی نے نہیں. علی ہے حق الیقین. دیکھیں میرے دوستو, آپ لوہے کو آگ میں ڈال دیں, آپ لوہے کو آگ میں ڈال دیں, جتنا وقت لوہا آگ کے ساتھ رہے گا رنگ بھی تبدیل کرے گا, اور وہ ہی صفات آتی جائیں گی جو آگ میں ہیں. اس کا رنگ بھی تبدیل ہوگا, اور اگر آپ نے لوہے کے ہاتھ لگایا تو آپ کو لوہا جلائے گا. حالانکہ آگ لوہا نہیں, لوہا آگ نہیں, لیکن قربت کی وجہ سے اس میں اثر آ گیا ہے. میرا مولا علی بھی حق یقین ہے, یہ خدا سے قربت میں اتنی آ گیا کہ بستر پر سوتا ہے تو دنیا رسول سمجھتی ہے, معراج میں بات کرتا تو خدا سمجھتی ہے.
یہ خدا سے اتنا قریب ہے، یہ صفات پھر بھی لوہا لوہا ہے، آگ آگ ہے، علی علی ہے، خدا علی علی ہے، خدا علی ہے، علی خدا نہیں. ہاں خدا علی ضرور ہے لیکن میرا علی خدا نہیں. تو یہ صفات کی وجہ سے، قربت کی وجہ سے اس میں یہ صفات آ گئی. پھر توجہ چاہتا ہوں، یہ ایسی آیت ہے جس کو تمام مسلمان بھائیوں نے اپنے تفاصیل میں جگہ دی ہے. جب آواز ہے سورۃ شورا میں قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، میرے حبیب آپ ان کو کہہ دیں کہ میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، مگر مانگتا یہ ہوں کہ قربا میں مدد کرو، قربا سے نہیں، قربا میں مدد کرو. یعنی رسول کے قربا ہیں صرف، مودت ہے مصروف. یہ میری ٹوپی ہے، ٹوپی میں میں نے رومال رکھا، اب ٹوپی ہے صرف، رومال ہے مصروف. میں ٹوپی سے مجھے نفرت ہے، ٹوپی سے مجھے بوس ہے. میں نے مجلس کے بعد کہا بھائی رومال کہاں ہے؟ کہا ٹوپی میں. میں نے سچ بتاؤ کہاں ہے؟ ساری زندگی میں رومال ڈھونڈتا رہوں، مجھے نہیں ملے گا جب تک ٹوپی کے پاس نہیں جاؤں گا. اب قربا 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 ہے ظرف، مودت ہے مضروب. ارے ساری دنیا میں بھاگتے پھرو گی، تمہیں مودت وہاں ملے گی جہاں رسول کے قربا ہوگے. نعرہ بھائی گھبرا تو رہیں گے، نہیں گھبرا نہیں، لیکن آپ آگے بھی تو پڑھیں نا. میں نے ہر بار اپنے نوجوان کو کہنا چاہتا ہوں کہ آیتیں مکمل پڑھیں. جیسے اللہ نے فرمایا کہ رسول کو کہا تو میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، مانگتا یہ ہوں کہ قربا میں مدد کرو. تو آواز ام یقولو نفترا اللہ، پوچھا کوئی تفصیل نہیں. خدا کا شکر ہے تمام مفسرین نے لکھا کہ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ ہم نے نمازیں پڑھی، روزے رکھے، ابھی آپ کے قربا کون ہے؟ آپ کے قربا کون ہے؟ آپ نے فرمایا ہم فاطمۃ و علی و الحسن الحسین، میرے قربا ہیں فاطمہ، میرے قربا ہے فاطمہ، میرے قربا ہے فاطمہ، علی حسن حسین. یا رسول اللہ آپ تعارف کراتے علی سے، حسن سے، حسین سے، یہ فاطمہ کو مرکز کیوں بنایا؟ کہ میرے قربا ہے فاطمہ، علی حسن حسین. آواز ہی میں نے فاطمہ کو مرکز اسی لیے بنایا تاکہ میں مسلمانوں کو بتاؤں کہ میرے قریب وہ ہیں جن کا رشتہ فاطمہ سے. جن کا رشتہ فاطمہ سے نہیں ہے، جن گھبرائے نہیں، جن کا رشتہ فاطمہ سے نہیں ہے وہ میرے رشتے دار نہیں ہے. جب یہ آواز ام یقولو نفترا علی اللہ کذبن، اور یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے. میں نے کیا عرض کیا تھا پہلا جملہ؟ جب بھی آل محمد کی شان میں کوئی آیت نازل ہوئی تو پاس بیٹھنے والوں نے کہا یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ رسول کا ہے. اب جب رسول نے کہا کہ میرے قربا ہے فاطمہ، علی، حسن، حسین، تو کیا ہوا؟ ام یقولو نفترا علی اللہ کذبن، اسی آیت کے ساتھ ساتھ، اسی آیت کے ساتھ، ام یقولو نفترا علی اللہ کذبن، یہ کہتے ہیں کہ رسول نے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے. اللہ پر، یہ اللہ نے نہیں کہا، اس نے کہا. بھائی وہ کون تھے کہنے والے؟ توجہ
भाई भाई तक तमाम मुसलमान भाइयों के लिए है। हम यकूलू नफ्तरा अल्लाह कदबन, क्या ये यही कहते हैं, ये कहते हैं क्या रसूल ने अल्लाह पर झूठ बांधा है? अल्लाह ने नहीं कहा, रसूल ने कहा है। अल्लाह के बाद अल्लाह यक्तम अला कल्बिक, मेरे हबीब अगर आप कहते ना तो मैं आपके कल्ब पर मोह लगा देता, मैं तुझे बात ही न करने देता। इतना सख्त जुमला, मेरे हबीब अगर आप कहते तो मैं आपके कल्ब पर मुंह लगा देता, आपको मैं बात न करने देता। यानी अल्लाह का मकसद ये था कि मेरा कलाम है, ये रसूल का नहीं है। कोई घबरा तो नहीं है? आइए चलता हूं कुरान की तरफ। बड़ी मैंने बड़ी कोशिश की है कि मैं आपके करीब आकर बात करूं। ये हमारे 10 दिन हैं, ये सिर्फ आले मोहम्मद के लिए, ये मजलिस हुसैन की है, सिर्फ हुसैन की। इसका इनमें जिक्र आले मोहम्मद का होना चाहिए, फजाइल भी उनका, मसाइल भी उनका। तो मैं ये कह रहा था कि हमने आले मोहम्मद को समझा ही नहीं, जब भी इनका जिक्र हुआ हमने आले मोहम्मद को समझा ही नहीं। आइए चलता हूं कुरान की तरफ। इस आयत को जो मैं पढ़ा इसकी भी तफसीर है हमारे नवे इमाम ने किए। ये तमाम क्योंकि मुकद्दम किताब है उसूल काफी, सिर्फ 2 तफसीरें हैं, तफसीर फरात और तफसीर कुमी, ये पहले हैं। ये मुकद्दम मुफस जो बयाकुलनी है ये उलमाए मुतकद्दमीन में से हैं, तमाम जितने उलमा हैं उलमाए मुतकद्दमीन से हैं, सवाए तफसीर फरात तफसीर कुमिन। ये अल्फाज है कुरान के जो मैं अभी पढ़ रहा हूं, उसकी तफसीर की है याकूब कुलेनी ने। और हमारे हर तफसीर में इस आयत का तफसीर है, हर तफसीर में इस आयत का तफसीर है। इरशाद खुदावंदी है वह इज कुलना लिल मलाइका तसजुदु ले आदम फसजदु इल्ला इब्लीस कान मिन अल जिन्न। हमने तमाम मलाइका को कहा आदम को सजदा करो, सबने सजदा किया इबलीस के सवा, क्योंकि वो जिन का बेटा था। ये जिन कहां से आ गया? घबराए नहीं मेरे दोस्त। इस कुल ना लिल मलाइका तसजुदु ले आदम फसजदु इल्ला इबलीस कान मिन अल जिन फसक अन अम्र रब। हमने तमाम मलाइका को कहा आदम को सजदा करो, सबने सजदा किया इबलीस के सवा, वो जिन का बेटा था। या अल्लाह और कहीं जगह जिक्र नहीं किया, अब ये जिन कहां से आ गया? कुरान का लफ्ज लफ्ज हिदायत है, अगर हिदायत है तो बताओ अल्लाह ने जिन क्यों कहा? अल्लाह ने कहा अब्दुल हकीम लाखों साल नूरी मलाइकों के साथ रहा लेकिन उसकी जिन समेत तब्दीली नहीं आई, जिन का जिन रहा। इसको बंद कर दे, बंद कर उसको तबाचा चाह रहा हूं। अल्लाह ने कहा तुम ये लाखों साल मलाइका के साथ रहा लेकिन इसके जिन्स में तब्दीली नहीं आई, वो नूरी रहे ये जिन रहा। अल्लाह ने फरमाया जो लखा साल साथ रहने से नूरी न बन सका तो जो चंद साल रहे वो सैयद ना। وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ। शैतान ने
खुदा के अमर की मुखालफत की, खुदा की नहीं खुदा के अमर की, खुदा के अमर की। शैतान किरदार का नाम है, शैतान किरदार का नाम है। अरे जो खुदा के अमर का इनकार करे वो तो शैतान है, तो जो उल अमर का इनकार करे बात समझ आ गई। मैं क्या था, अल्लाह ने यही तो कहा था ना मलाइका को, फैजा सवे तू मैंने फक्त उसी में रूही फकोलो सात दिन। ए मलाइको, जब मैं आदम में अपनी थोड़ी सी रूह डालू तो सजदा करना, रूह से पहले न करना, रूह के बाद देर न करना। अब ये रूह है अमर, ये रूह है अमर, ये रूह है अमर। और अल्लाह ने जो शाद फरमाया तो तेरा में काल मामन का अल्लाह तस्जुद इज अमर तुक, ए शैतान तुझे किसने मना किया आदम की सजदे से? तू मुझे तो देखता, मैंने तुम्हें कहा है, अरे मेरी तो हया थी, देख करने वाला कौन है? बड़ा जुमला है। काल मामन अल्लाह तस्जुदर तुक, ए शैतान शैतान तुझे किसने मना किया? मैंने तुम्हें कहा था ना तू मुझे देखता कि कहने वाला कौन है? काल अना खैरु मिन, या अल्लाह मैं इससे बेहतर हूं, खलक्तनी मिन नार व खलक्तहु मिन तीन, या अल्लाह तू मुझे बनाया आग से, इसको बनाया मट्टी से। बस ये कहना था आवाज फखरुज इन्नक मिन सागरीन, निकल जा तू जलीलों में से एक जलील है, तू अकेला जलील है, तेरे जैसे और भी जलील हैं। पता चला दोस्तों, तो मैं ये यश करा था, मतलब आवाज कुदरत की, मैंने तमाम अलायका को कहा आदम को सजदा करो, सबने सजदा किया, इबलीस के सवा वो जिन था, उसने अल्लाह के अमर का इनकार किया। अब अल्लाह देखो आयत एक है, अल्लाह ने अंदाज कलाम को बदला, अफतत्तखज़ूनहू वज़ुर्रियतहू औलिया मिन दूनी, क्या तुम मुझे छोड़कर शैतान और उसकी औलाद को बलि बनाते हो? क्या तुम मुझे छोड़कर मुझे छोड़कर शैतान और उसकी औलाद को बलि बनाते हो? मुझे छोड़कर, ये शैतान की औलाद कहां से आ गई? ये शैतान की औलाद कहां से आ गए? फतत्तखज़ूनहू वज़ुर्रियतहू औलिया मिन दूनी वहम लकुम अदू बिसल ज़ालिमीन, बदला हालांकि वो तो तुम्हारे दुश्मन है, और मोमिन का दुश्मन कभी वली नहीं बन सकता। अरे जो मोमिन का दुश्मन हो वो वली नहीं बन सकता, तो जो अमी अमीर अली अमीर मोमिन का दुश्मन होगा वो वली कैसे बनेगा? भाई बैठे हुए सर, भाई पापा सब समझ में जाए, भाई मां समझ कोई गैर न हो। अफत तखजू न हो वजूलिया तो औलिया में दू नहीं वह हम लग बहुत बेसल साल में बदला मा अशहत तुम खलक समावात बल अर्ज बला खलक अनफुसम, हालांकि मैं कायनात को बना रहा था तो मैंने उनको उन पर गवाह नहीं बनाया था। अशहद तुम खलक समावात वला खलक अनफुसहिम, जब मैं जमीन और आसमान बना रहा था तो मैंने शैतान को और उसकी औलाद को उन पर गवाह नहीं बनाया था। वमा कुंत मुत्तखज़ल मुज़िल्लीन उज़्ज़ा, और मैं अल्लाह गुमराह को अपना मददगार नहीं बनाता। मैं अल्लाह
मैं अल्लाह गुमराह को अपना मददगार नहीं बनाता, मैं अल्लाह गुमराह को अपना मददगार नहीं बनाता, मैं अल्लाह। सूरत कैफ की आयत नंबर 52 देख रहा ना, कितने बात बनने के लिए इकरार किया। जब मैंने कायनात को बना रहा था तो मैंने उनके बनाने पर उनको गवाह नहीं बनाया था, वला अनफुसेम, और न मैंने उनकी खिलकत पर, यानी जब वो पैदा हो रही थी तो मैंने उनके पैदाश पर उनको गवाह नहीं बनाया था। कौन तो मुत्तखिदन मुझे जज़दा, और मैं अल्लाह गुमराह को अपना कुवते बाजू नहीं बनाता। अब्दुल्ला मोहम्मद बिन सनान, अब तो सीख दे दो, मोहम्मद बिन सनान हमारे नवे इमाम के पास है, और कहा मौला शियों में इख्तलाफ हो गया है, शियों में, मैं बात शियों से कर रहा हूं, मौला शियों में इख्तलाफ हो गया है, कुछ आपको आप जैसा मानते हैं, कुछ आपको अफजल मानते हैं, मौला आप हैं क्या? आप मौला शियों में इख्तलाफ है, बड़ा मजा आएगा, मौला शियों में इख्तलाफ हो गया है, आपके बारे में शियों में इख्तलाफ हो गया है, कुछ कहते हम जैसा है, हम जैसे हैं, कुछ कहता बद करते हैं, कुछ कहते नहीं करते, मौला आप हैं क्या? इमाम ने इस आयत की तलावत की जो मैंने अभी आपके सामने तलावत की। इमाम ने फरमाया कि जब अल्लाह ने कहा शैतान को और आलम इंसानत को कि तुम मुझे छोड़कर शैतान और उसकी औलाद को वली बनाते हो, और जब मैंने कायनात को बनाया तो उनको गवाह न बनाया, मैंने उनकी खिलकत पर उनको गवाह नहीं बनाया, क्योंकि मैं अल्लाह गुमराह को अपना कुवते बाजू नहीं बनाता। तो मौला ने फरमाया कोई तो था जो कायनात बन रही थी वो देख रहे थे, अरे वो अकेला नहीं था, अपने जुरियत के साथ था। फिर सुने नौजवानों, उसूले काफी जुल्द पहली बाब 107 किताबे हुज्जत, इमाम ने फरमाया इन्नल्लाह तबारक व तआला लम यज़ल मुतफर्दन फी वहदानती, ए मोहम्मद सना अल्लाह अपनी वहदानत में यकता थे, अल्लाह अपनी वहदानत में यकता थे, सुम्म खलक मुहम्मदन वालियन व फातिमा फमकस अल्फदन, फिर अल्लाह ने मोहम्मद को अली को फातिमा खल किया, और फिर हजार हा बर्फ तुरा खाली रही, या वो था या ये थी। घबराए नहीं, इन अल्लाह तबारक व तआला लम यज़ल मुतफर्दन फी वहदानती सुम्म खलक मुहम्मदन वालियन फातिमा फमकस अल्फदन, फिर हजार हा बर्फ तुरा खाली रही, सुम्म खलक जमील अशिया, फिर अल्लाह ने हर शय को पैदा किया। ये जुमला के मैं नहीं समझा सका तो सारी रात बैठा रहूंगा। सुम्म खलक जमील अशिया, फिर अल्लाह ने हर शय को पैदा किया। नल्लज़ी खलकल मौत वल हयात, मौत शय हयात शय, पता चला शय न थी ये थे, मौत न थी ये थे, हयात न थी ये थे, ये उस वक्त थे जब लफ्ज था न था, ये उस वक्त थे जब लफ्ज था न था, जब लफ्ज था न था, उस वक्त थे जब लफ्ज था न था, हयात बाद में, मौत बाद में, मरे वो जो मौत के बाद आए। जिंदगी इज्जत उसे होती है, जिंदगी इज्जत उसे होती है जो जिंदगी के बाद आए, ये मौत से पहले, मौत इनको नहीं मारता, ये मौत को मारते हैं। नारा हैदरी,
ثم خلق جميع الاشياء، پھر اللہ نے اشیاء کو پیدا کیا، فاشہد ہم خلقہ، اور اللہ نے ہر چیز پر ان کو گواہ بنایا، ہر چیز پر. آدم بن رہا تھا، یہ دیکھ رہے تھے، ابراہیم کو امامت مل رہی تھی، یہ دیکھ رہے تھے، نوح کشتی میں جا رہا تھا، یہ دیکھ رہے تھے، عیسیٰ آسمان پر جا رہا تھا، یہ دیکھ رہے تھے. ہر چیز پر ہم نے کو شاہد بنا، ہر چیز پر، ادرا تاط ملیہ، اور ہر چیز پر ان کی اطاعت کو واجب کرا دیا. ہر چیز پر آدم بناتا ہوں، ان سے اطاعت لینا نہیں، ان کی اطاعت کرنا. نو بناتا ہوں، ان کی اطاعت کرنا، ان سے اطاعت لینا نہیں. سورج بناتا ہوں، اطاعت ان کی کرنا. چاند بناتا ہوں، اطاعت ان کی کرنا. ستاروں بناتا ہوں، اطاعت ان کی کرنا. انبیاء بناتا ہوں، اطاعت ان کی کرنا. ارے جب انبیاء ان سے بیعت نہیں لے سکتے، تو ایرا غیر علی سے بیعت کس طرح لے سکتا؟ نعرہ حیدری، کیونکہ میں کل لاہور گیا تھا، اسی وجہ سے تھوڑا آواز انشاءاللہ کل ٹھیک ہو جائے گی. آپ دعا کر، میں یہ کہنے کا مقصد ہے، وہ اجرا تاطم لیا، ہر چیز پر اللہ نے ان کے اطاعت کو واجب کرا دیا. وہ فوض امور علیہم، اور ہر امر کو اللہ نے ان کے حوالے کیا، ہر امر کو اللہ نے ان کے سپرد کیا، ان کے حوالے کیا. فہم یحلون ما یشاؤون، اب جس کو یہ چاہتے ہیں اس کو حلال کرتے ہیں، جس کو یہ، نوجوانوں سے میں بات کر رہا ہوں، جن کو یہ چاہتے ہیں، جن کو چودا چاہتے ہیں، ارے جنہوں نے چودا کو چھوڑا ان کو حلال الحرام سمجھنے آیا ہی نہیں. نعرہ حیدری، فہم یحلون، فہم یحلون ما یشاؤون ویحرمون ما یشاؤون، جن کو یہ چاہتے ہیں ان کو حلال کرتے ہیں، جن کو یہ چاہتے ہیں ان کو حرام کرا دیتے ہیں. ولن یشاؤوا الا انشاءاللہ، اور یہ کچھ نہیں چاہتے، وہی چاہتے ہیں جو خدا چاہتا. یا محمد ہاد دیانت، یہ محمد، یہی سچا دین ہے، یہی سچا دین ہے، یہی سچا، ہم یہی ہیں، ہم یہی ہیں، یہی سچا دین ہے. التی من تقدمہا مرق، اب جو اسے آگے بڑھے گا وہ دین سے خارج ہو جائے گا، جو اسے آگے بڑھے گا، جو اسے آگے بڑھے گا وہ دین سے خارج ہو جائے گا. ومن تخلف عنہا مرق، اور جو پیچھے ہٹے گا وہ برباد ہو جائے گا. زبان سے بات کر میرے بھائی، زبان سے بات کر، اور جو پیچھے ہٹے گا وہ برباد ہو جائے گا. ومن لہ کہا، ومن لذبہ لہ کر، اور جس نے مضبوطی سے پکڑا وہ ہمیشہ حق پر رہا. اب عقیدہ ہے یہ، رات جا کر دل میں دیکھنا کہ ہمارا یہی عقیدہ ہے یا کوئی اور، پتا چلا جو ان کو کہے کہ ہم جیسا وہ برباد ہو گیا. نعرہ حیدری، نوجوان مجھے اپنے آواز کی کمی نہیں ہو رہی ہے، آپ اس طرح بات کرتے مجھے آپ کی آواز کی کمی جو ہے میں بھول گیا ہوں. دیکھیں رسول نے چھوٹے چھوٹے مثال دی، ایک مرتبہ درمیان میں آ گیا، اسی لیے میں مثال دینا چاہتا ہوں. ایک مرتبہ کوئی صحابی سفید مرغا لے کر آیا، یا رسول اللہ یہ میں سفید مرغا لے کر آیا ہوں. آپ نے فرمایا میرے صحابی اسی مرغے میں چار صفتیں مومن کی ہیں.
और ये चारों सिफतें मुर्गे से लेना, चारों सिफतें। ये मेरे प्यारे साहबी, ये जो सफेद मुर्गा है इसमें चार सिफतें मोमिन की है, ये चारों सिफतें तुम लेना। आया सको, पहली सिफत कौन सी है? कहा ये वक्त पर आदान देता है। अब देखता हूं कौन बात करता है। आवाज है, सबसे पहले ये वक्त पर आदान देता है। या सब दूसरी सिफत फरमाया ये सखी है, पहले बच्चों को खिलाता है, बीवी को खिलाता है, फिर खुद खाता है, ये सखी है। अब जो सर हिलाएगा, अब सर नहीं लाना, सर फरमाया सखी है, पहले बच्चों को बीवी को खिलाता है फिर खाता है। या सती सिफर फरमाया गैरतमंद है, बेगैरत नहीं। कहा ये गैरतमंद है, बेगैरत नहीं है। जब ये अपनी बीवी के साथ होता है तो दूसरे मुर्गे को करीब नहीं आने देता, क्योंकि ये गैरतमंद है। मैंने चौथी सिफत क्या है? कहा इसमें चौथी सिफत ये है कि अगर कोई मुर्गा इस पर हमला करता है तो मर जाता है, भागता नहीं। नारा है दरी। आ गए बात समझ में? अब अल्लाह ने फरमाया, जब मैं कायनात को बना रहा था तो मैंने उनकी खिलकत पर शैतान को उसकी औलाद को गवाने बना था। वला खलक अनफुसहिम, और न उनकी पैदाश पर। पैदाश पर ये कुरान है, तमाम सलमान भाइयों के लिए। बताओ कौन सा ऐसा मौलवी है जो अपनी पैदाश पर गवाह था? हम तो रसूल जैसे। अरे जिसको बीवी अपने जैसा नहीं समझती, जिसको अपनी बीवी अपने जैसा नहीं समझती, मैं तो रसूल जैसा शक्ल देख अपनी, अपनी शक्ल देख। कोई है ऐसा? कोई है ऐसा मौलवी हो, आयतुल्ला हो, हुज्जत इस्लाम सुमीन हो, जो अपनी पैदाश पर गवाह हो? कोई नहीं। या अल्लाह, ये क्या कहा? आवाज है अब्दुल हकीम, अगर इनसे पहले कोई मखलूक होती तो गवाह होती, इनसे पहले कोई था ही नहीं। इनसे पहले कोई था ही नहीं, इनसे पहले कोई था ही नहीं, इनसे पहले कोई था नहीं। अब कुरान में जो बार बार खुदा कह रहा है, लहू लहू गैब समावत बल, मेरे लिए गैब है, मेरे लिए गैब है। आलम कौन सा गैब है? कौन सा आगे? अगर मेरे लिए गैब ही है कि मैं 14 को बना रहा था तो कोई देख नहीं रहा था कि मैंने 14 को किस तरह बनाया है। नहीं, यानी अल्लाह मेरे लिए गैब ये है, मेरा गैब ये है कि जब मैं 14 को बना रहा था तो किसी को पता नहीं कि मैंने इन 14 को कैसे बनाया। ये है मेरा गैब। क्योंकि या ये थे या मैं था, एक बनाने वाला था, दूसरे बनने वाले थे। अल्लाह के सिवा किसी को पता ही नहीं है। और मैं अल्लाह, मैं अल्लाह, मैं अल्लाह गुमराह को अपना कुवत बाजू नहीं बनाता, गुमराह। नौजवानों, मेरे सियादरा बुजुर्ग से दुआ लेकर, कयामत तक कोई मौलवी टीवी पर अखबार के जरिए इस आयत का जवाब दे, मुझे कसम से मेंबर की, मैं मतलब छोड़ दूंगा।
قیامت تک. ارے پشتوں کو وسط کر کے جائے. میں اللہ گمراہ کو اپنا مددگار نہیں بناتا. کیا خدا کے مددگار ہوتے ہیں کیا؟ خدا کا بھی کوئی مددگار ہے کیا؟ اگر قرآن میں نہ ہوتا آپ میرا گریبان پکڑتے. قرآن میں ہے کہ خدا کا بھی کوئی مددگار ہے. گھبرائے نہیں, ہو سکتا ہے. غیر یہ قرآن سورۃ الحشر وینصرون اللہ ورسولہ اولئک مصادقون, جو اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں وہ صادق ہیں. پتا چلا صادق اسے کہتے ہیں جو خدا اور اس کے رسول کی مدد کرے. صادق الٹا کرے الٹا کرے نہ رہا ہے دری وینصرون اللہ ورسولہ اولئک مصادقون, جو اللہ اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں وہ ہیں صادق. تو اس کو الٹا تو کر کے دیکھو نا, پتا چلا جو خدا اس کے رسول کی مدد کرے وہ ہے سچا, اور جو بھاگ جائے وہ ہے جھوٹا. اب مجھے پتا نہیں کہ کون بھاگا کون لڑا. بھائی خدا نے فرمایا میری مدد جو ہے وہ ہے رسول, یعنی جس نے رسول کی مدد کی اس نے میری کی. یعنی جس نے رسول وینصرون اللہ, کوئی بھائی متشابہات نہیں, سیدھی آیت وینصرون اللہ ورسولہ اولئک مصادقون, جن نے اللہ کی اور اس کے رسول کی مدد کی وہ صادق ہے. وہ صادق ہے, صادق ہمارے پاس ہے, صادق ہمارے پاس ہیں, صادق ہمارے پاس ہیں. اگر ہمارے صادق نہ ہوتے تو مباہلے میں نہ جاتے. نعرہ حیدری, خدا نے بھی کہا دیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا صادقین, اے ایمان لانے والے متقی بن جو اور صادقین کی مایت اختیار کر. کسی کے پاس صادق نہیں, ہمارے پاس 14 ہمارے پاس 14 ہیں جو اللہ کی اس کی مدد کرتا ہے وہ ہے صادق. اور اللہ کی مدد یہ ہے کہ جس نے رسول کی مدد کی اس نے خدا کی. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ, میرے حبیب جس نے آپ کی بیعت کی اس نے میری کی. یعنی جو رسول کی بیعت کرتا ہے وہ کرتا ہے خدا کی بیعت. آپ سے زیادہ مجھے اچھے سامعین کہاں سے ملیں گے؟ دیکھو میں کیا کہا, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم, میرے حبیب جو آپ کی بیعت کرتا ہے وہ اللہ کی کرتا ہے اور ان کے ہاتھوں کے اوپر میرا ہاتھ ہے. بے مثل نے رسول کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ کا, بے مثل نے لا مکانے لا محدود نے کہا دیا کہ رسول کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے اور رسول کی بیعت ہے میری بیعت. کچھ سوچو بھی تو صحیح ہے, سوچو بھی, جس نے رسول کی بیعت کی اس نے کی خدا کی. پتا چلا جو رسول کی بیعت کرے وہ کرتا ہے خدا کی بیعت, اور جو رسول سے بیعت لے جو رسول کی بیعت کرے وہ کرتا ہے خدا کی بیعت, تو جو رسول سے بیعت لے وہ لیتا ہے خدا سے بیعت.
को लेता है खुदा से, पता चला जो रसूल से बैत ले, रसूल से बैत ले, जो रसूल से बैत ले वो लेता है रसूल से खुदा से बैत। कोई रसूल से बदले सकता है? कोई रसूल से बदले सकता है? यही तो तबरी में है, यही तो तबरी में है, यही तो तबरी में है कि जब 9 तारीख को शिमर आया है, आओ मेरे साथ को कहा कि तूने हुसैन से बैत क्यों नहीं, तूने हुसैन से बैत क्यों नहीं ली? का बेवकूफ, इन नफ्सा बी लबैन जबे, हुसैन के सीने में अपने बाबा अली का नफ्स है। जब अली ने अहरे गहरे की बैत नहीं की, नारा हैदरी, जब अली ने नहीं दोनों हाथ कर करके नारा हैदरी, बेखबरा तो नहीं है कहा? जब ये तारीख तबरी में है, मैं कहां जाऊं? अभी तक है, निकाला नहीं, अभी तक है तो फिर है। हुसैन किसी की बैत नहीं करेगा, क्योंकि हुसैन के सीने में अपने बाबा अली का नफ्स है। जब उसके बाप ने किसी की बैत नहीं की तो अली किसे करेगा? एक मैं सुना दूं जो सारी रात याद रहे, और जब भी आप जागोगे तो नारा लगाओगे। यही तो सबब था कि रसूल के बाद लेकर आए जनाब सलमान को, सलमान फलां की बैत कर रसूल फलां को, अगर कोई मेरे जैसा कमिल में होता तो खुदा जाने क्या दल देता। कहा क्या कहा जनाब सलमान? क्या कहा क्या कहा? कहा इसकी बैत कर। कहा बेवकूफो, बाया नबी अला विलायत अली बिन अबी तालिब, मैंने तो रसूल की बैत अली की विलायत की वजह से की थी, मैंने तो रसूल की बैत भी अली की विलायत की वजह से की थी। नबी अला विलायत अली बिन अबी तालिब, मैंने तो नबी की बैत भी अली की विलायत पर की थी। मैं घबरा तो नहीं है? घबरा नहीं, मैं जहां जा रहा हूं, जहां मैं जा रहा हूं आपको वहां आना पड़ेगा। वमा कुंत मुत्तखज़ल मुज़लीन अज़दा, मैं अल्लाह गुमराह को काफिर को नहीं, मैं अल्लाह गुमराह को अपना मददगार नहीं बनाता। कोई मां का लाल हो कयामत जवाब दे, मैं मजहब छोड़ दूंगा। मैं अल्लाह गुमराह को अपना मददगार नहीं बनाऊंगा। और अल्लाह की मदद है रसूल की मदद, और रसूल की सारी जिंदगी मदद करता रहा जनाब अबू तालिब। या तौहीद से हाथ उठाओ, या मानो अबू तालिब गुमराह नहीं था, गुमराह वो थे जो छोड़कर भाग गए। नारा हैदरी, नारा हैदरी। मेरे भाई घबरा तो नहीं है? मुसलमान हो याद रखना। और क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? बुखारी शरीफ पारा 14 जुल दूसरी है, लेकिन पारा 14। जब जनाब अबू तालिब दुनिया से जा रहा था ना, उसने कान में कहा आस्था का, चचा कलमा पढ़ो। हाँ, तुम्हें कान की बात समझ में आ गई? इनको बातें समझी में ही कान वाली आते हैं। जब रसूल दुनिया से जा रहा था ना, फलां को बुलाया, कहा बेटा बेटा मरवान को बुला लेना, मरवान को बुला लेना। ये भी बात समझ में आ गई?
कान की बातें तुम्हें समझ में आ गई और जो खतीर में ऐलान किया वो समझ में नहीं आया। नारा हैदरी। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान भाइयों, अगर आपने जनाब अबू तालिब को नहीं माना तो रिसालत से हाथ उठाना पड़ेगा। कुरान कह रहा है, अब्दुल हकीम नहीं। अगर आपने जनाब अबू तालिब को नहीं माना तो रिसालत से हाथ धोना पड़ेगा। कुरान कह रहा है, कुरान सूरत हूद आज का नंबर 113 देख रहा नौजवानों, मैं बुजुर्गों नहीं कहता, नौजवानों, सूरत हूद आज का नंबर 113 या वला तरकनु इल्ला लजीन सलमु फतमसकु नार। तरकनु इसकी मतलब है रुकून। क्या रुकून? रुकून मैं नौजवानों को पढ़ाना चाहता हूं अपने लिए, ताक मेरे साथ साथ है। वला सूरत हूद के आदम सुते वला तरकनु इल्ला लजीन सलमु फतमसकु नार। रुकून की कितनी माने हैं? सात। माइल होना, मोहब्बत करना, कर्ज मांगना, मदद मांगना, मेरे पनाह मा, मेरे हबीब जो माजी में जालिम रह चुके हो उनसे मोहब्बत न करना। मेरा बड़ा मेरी बड़ी मेहनत आप खा गई, कितना मुझे बला तरकनु इल्ला लजीन। मैंने कहा अगर अबू तालिब को नहीं मानोगे रिसालत से हाथ धोना पड़ेगा। बला तरकनु इल्ला लजीन ज़लमु फतमसकु नार। मेरे हबीब जो माजी में जालिम रह चुके हो, मैदान जंग से भागे हो, काफिर रह चुके हो, मुशरिक रह चुके, न उनसे मोहब्बत करना, न उनसे कर्ज मांगना, न उनसे मदद मांगना। आयत यहां तक भी हो जाती तो आपको जवाब का हक था। आधा फतम सकमना, अगर तुमने ऐसा किया तो फिर जगह है जहन्नम, फिर जगह है जहन्नम। यानी जो पहले काफिर रह चुका हो, जो उससे मदद मांगे वो है जहन्नमी, वो है जहन्नमी। अरे अबू तालिब, रसूल ने सारी जिंदगी मोहब्बत की अबू तालिब से, सारी जिंदगी कर्ज मांगा अबू तालिब से, सारी जिंदगी पनाह मांगी अबू तालिब से। अब बताओ अबू तालिब को क्या समझ कर मदद मांग रहा था? या तो रिसालत से हाथ उठाओ या पाले अबू तालिब के दरवाजे पर आओ। नारा हैदरी। घबरा तो नहीं है तवक्के में गुफ्तगु पर? मैं कहा कुरान समझ में आता था ना, जब कुरान ही समझ में नहीं आया। आप कहें तो मैं पांच आज पढ़ दूं जल्दी जल्दी, मुझे कोई थकान नहीं, मुझे कोई घबराहट नहीं। हमने कुरान की पहली आयत को नहीं समझा। कुरान की पहली आयत, पहली जब पहली समझ में नहीं आई तो पूरा कुरान समझ में कैसे आएगा? अल्फ लाम मीम ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الف لام معنی نہیں اس کا معنی ہے یہ حروف مقطع کی معنی نہیں اگر معنی نہیں تھی تو خدا نے نازل کیوں کیا خدا کا فعل کوئی عبث نہیں आते हैं रसूल को बताना, रसूल को बताना। हाँ, जिस पर कुरान उतरा उसको भी पता नहीं, जब रसूल को पता नहीं तो उम्मत को क्या पता होगा? तुम्हें समझ में नहीं आया जब हमारे आलिम से पूछा गया, हमारे छठे इमाम से पूछा गया,
मौला ये अल्फ लाम की माम अल्फ लाम इम की माने क्या है? इमाम ने अल्लाह ने कसम खाई है कि मुझे कसम है आले मोहम्मद की, अल्लाह गुनहगार की कसम नहीं खाता, ऐबदार की कसम नहीं खाता, मुझे कसम है आले मोहम्मद की। जालिकल किताब लारे वो किताब वो जो किताब है उसमें शक न करना, इसमें शक नहीं है। और ये किताब हाथी है मुत्तकीन का, खुदा ने क्या छोड़ा है, और ये किताब हाथी है मुत्तकीन का, मुत्तकीन का। यहूदी कहते हैं ना कि भाई सब कुरान की दावा है कि कुरान हिदायत कर गया मुत्तकीन का, तो वह कुरान आया ही मुत्तकीन के लिए, हमारे तो आया ही नहीं था, हमारे लिए आया होता तो हम हिदायत हासिल करते। तो फिर मान नहीं बताओ कि ये किताब वो हो सकता। आपसे पूछे इसकी दलील क्या है, आइए फिर चलता हूं कुरान की तरफ, मैं घबरा तो नहीं गया, मैं क्या इंशाल्लाह कल जो थोड़ी सी आए घबराहट है आवाज में वो नहीं होगी। कुरान की तरफ सूरते यूनुस में आवाज आई, वमा कान हाज़ल कुरान ऐ युफ्तरा मिन दुनिल्लाह, आवाज ही कुदरत की कि ये कुरान खुदा के सवा किसी और की तरफ होता तो उसमें झूठ मूठ होता, उसमें इख्तलाफ होता। अगर कुरान खुदा के सिवा बड़े मेरे अच्छे समय कितने अच्छे समझदार हैं, वमा कान हाज़ल कुरान ऐ युफ्तरा मिन दुनिल्लाह, अगर ये कुरान खुदा के सिवा किसी और की तरफ होता तो उसमें झूठ मूठ होता, उसमें इख्तलाफ होता। पता चला कुरान में इख्तलाफ इसीलिए नहीं है कि ये खुदा का बनाया हुआ है, पता चला इख्तलाफ वहां नहीं होता जो चीज खुदा की बनाई होती है, वहां इख्तलाफ नहीं होता जो खुदा के बनाए हुए हो, चाहे 5 हो 12 हो या 14 हो। नारा हैदरी, क्या बात, ममा कान हाथर कुरान ऐ युफ्तरा मिन दुनिल्लाह, वलाकिन तस्दीक लजी बैन यदै व तफसील अल किताब ला रैब फी मिन रब्बिल आलमीन, और ये कुरान तस्दीक करता है तौरात की, इंजील की, जबूर की, और ये कुरान तस्दीक करता है उस किताब की। बड़ा जुमला कहा, और ये कुरान तस्दीक करता है उस किताब की जो खुदा के तरफ से आई हुई है और जिसमें कोई रैब नहीं है। पता चला कुरान और है किताब और है, कुरान तस्दीक करता है किताब की, किताब और है कुरान और है। किताब और है कुरान और है हमने तो अपने जो उर्दू और सिंधी अल्फाज हैं हम उसको ले लेते हैं ना भाई किताब। वैसे भी अगर हम ख्याल करें तो किताब के माने जर्फ होती है, जिसे मैंने आपको बताया कि ये है टोपी, इसमें निर्माण डाला, अब ये टोपी है जर्फ किसका, रुमाल का। क्योंकि किताब जर्फ है इल्म का, किताब में इल्म है, इल्म में किताब नहीं, इल्म में किताब नहीं, किताब में इल्म, किताब में इल्म, किताब में इल्म, यही तो सबब है मेरे दोस्तों। जब यह आयत नाज़िल हुई तो सहाबे किराम ने पूछा या रसूल अल्लाह ये कौन सा किताब है, दूसरी बात यह कि ये कुरान जो नाज़िल हुआ था ये किताबी सूरत में हुआ था, वो तो आयतें हुई थी, ये किताब कौन सा। सहाबे किराम ने पूछा या रसूल अल्लाह ये कौन सी किताब है जिसमें कोई शक नहीं, आप में इंतजरू इंतजार करो, इंतजार करते देखिए कहां से किताब आई, कहां से किताब आई, या इधर मेरा अली आया,
आपने उंदरू लाल कर किताब ला रही, देखो वो अली किताब है। नारा है दरी देखो वो अली किताब है जिसमें शक नहीं करो। अरे मुसलमानों अगर कुरान भी माने लोगे फिर भी पकड़े जाओगे। हम तो 14 साल से यही वकालत करते हुए आए हैं, जो सामते किताब में शक करे वो भी काफिर है और जो नात के कुरान में शक करे वो भी काफिर है। नारा है दरी भाई, घबराते नहीं है नौजवानों, ये है किताब। हमने जब किताब को ही नहीं समझा, हमें जब कुरान ही समझ में नहीं आया, भाई घबराते नहीं है। मैं तू मुझे मवाद देना है ज्यादा, चार आयत पांच मिनट में कहो तो मैं पढ़ू, पांच मिनट में चार आयत इरशाद हो रहा है सूरत नमल में। वमाम गायबतन फिर समा बल अर्ज इल्ला फी किताब मुबीन, जमीन और आसमान के गैब का जिक्र किताब मुबीन में, जमीन और आसमान के गैब का जिक्र किताब मुबीन में, जमीन और आसमान के गैब का इल्म किताब में, सूरत सबा में वाज़े। वला असगर मिन ज़ालिक वला अकबर इल्ला फी किताब मुबीन, ये किताब भी वो है इसमें असगर का जिक्र, इसमें अकबर का जिक्र। ये किताब मुबीन वो है जिसमें असगर का भी जिक्र है, अकबर का भी, छोटे का भी, बड़े का भी। फिर शाद हुआ सूरत नाम में, भला रतबन भला याबसन इल्ला फी किताब मुबीन, इस कुरान में खुश्क और तर का जिक्र है। इसी किताब मुबीन में, किताब मुबीन में खुश का तरकत कर, किताब मुबीन में, इसी किताब मुबीन में खुश का तरकत करे। फिर शाद हुआ सूरत, भाई घबरा तो नहीं गए, सारे हाथ उठाओ तो मैं देखू। ये किताब मुबीन इसमें गैब का जमीन आसमान के गैब का जिक्र, इसी किताब मुबीन में असगर अकबर का जिक्र, इसी किताब मुबीन में खुश अख्तर का जिक्र है। फिर शाद हुआ, अजीब आयत है ये, अगर इस पर मैं बात करूं तो न मैं समझा सकूंगा और न मैं आप तक पहुंच सकूंगा, न आप मेरे दिल तक पहुंच सकेंगी। जहां मेरी रूह खड़ी, इरशाद हो रहा है सूरत हूद में, वमा मिन दाबतिन फिल अर्ज इल्ला अल्लाह रिज़्क़ुहा, कायनात में जो चलती फिरती मखलूक है उसका रिज्क अल्लाह के जिम्मे है। वयालमु मुस्तकरहा व मुस्तौदहा कुल फी किताब मुबीन, जो पुश्ते पिदर और शिकमे मादर में वो सब का जिक्र किताब मुबीन। मैं आपको पहले ही बता, मैं इंतहा पसंद हूं नहीं या मुझे गुस्सा आ जाए। चार आयतें मैंने पढ़ी कायनात का जिक्र, माफ सूरत अनाम माफ फरत नाफिल किताब में शहीन, वो शही नहीं जिसका जिक्र कुरान में न हो, वो शही नहीं, खुदा कह रहा है वो शही नहीं जिसका जिक्र कुरान में न हो। मैं हाथ जोड़ कर कहता हूं खुदा को, या अल्लाह ये मुसलमान कहते हैं ये किताब कुरान है, कुरान में तो 1,24,000 के नाम नहीं, और या अल्लाह हम 5 रुपए की बुकलेट लेते हैं उसमें नमाज की तफसील है, जिस कुरान की इतनी बड़ी दावा है उसमें नमाज का जिक्र तफसीली नहीं है। फिर चाहते कितनी बढ़ो, सजदा कैसे करो, सलाम कैसे फेरो, रोजे के अरकान क्या है, हज के अरकान क्या है, ज़कात का निसाब क्या है, दावा इतनी बड़ी और है तफसील के साथ नमाज भी नहीं, तो ये किताब कौन है? वो कौन, भाई घबरा दूंगे, वो कौन सी किताब है? अरे जब तक अली के पास नहीं जाओगे
नारा हैदरी। जो शक में मादर में और पुश्ते पितर में है, मुस्तकर मुस्तौद, ये माना है जो शक में, शक में सुलबे पिदर में, शक में मादर में, उसका भी जिक्र है। अगर अली को ये पता न होता तो मालिक बिन अश्तर को कैसे कहते जंगे सफीन में कि तूने तो मारा है लेकिन तूने सबको मारा है, मैंने उनको मारा है जिनके 70 पुश्त में कोई मोमिन नहीं। नारा हैदरी। नहीं नहीं नहीं, आइए चलता हूं फिर कुरान की तरफ। हो सकता लेकिन बात मैंने तुमने कहा था कुरान काफी है, तुमने कहा था कुरान काफी है, मैं तुमसे कुरान से बात करता हूं। आगे चलता हूं कुरान की तरफ, आज इशाद हो रहा है कुरान में, अजीब है। और खुदा का शुक्र है कि किसी ने इख्तलाफ ही नहीं किया, एक लफ्ज में जो एक लफ्ज है उसमें इख्तलाफ नहीं किया। हामी बल किताब मुबीन, इन्ना इन्ना जअलना कुरआनन अरबियन लअल्लकुम तअक्लून, मुझे कसम है किताब मुबीन की, हमने इस कुरान को अरबी में करा दिया ताकि लोगों के समझ में आ जाए। इन्नहु फी उम्मिल किताब, और ये पूरा कुरान है उम्मिल किताब में, ये सारा कुरान है उम्मिल किताब। लतैना ला अली उल हकीम, जो हमारे नजदीक अली भी है हकीम भी है। अरे हमारे सुन्नी भाइयों ने भी लिखा को उम्मिल किताब से मुराद अली की जात है, उम्मुल किताब से मुराद अली की जात, पता चला कायनात का इल्म है अली की जात में। उम्मुल किताब सूरत अलहम्द का भी नाम, अली का भी नाम, पता चला सूरत अलहम्द का सातवां नाम है अली वाली सूरत। नारा हैदरी, नारा हैदरी, हमने मसलत से काम लिया, सियासत से काम लिया, कोई वोटर नाराज है, अब से कि इत्तेहाद अच्छा है, कोई वोटर नाराज ना हो। इस्लाम में इत्तेहाद है क्या? इस्लाम में रवादारी है, यानी जो जिसका मजहब उस पर चले, किसी को हक नहीं उसकी तरदीद करे, जो जिसका मजहब दीन में जबर नहीं है। अरे जब रसूल के जमाने में इत्तेहाद न हुआ, अकीदे पर जब रसूल ने इत्तेहाद नहीं किया, तुम कौन होते हो इत्तेहाद पर इत्तेहाद करने वाले? अरे हमारे ऐमा अगर इत्तेहाद करते तो शहीद क्यों होते? है कोई तुम्हारा ऐसा इमाम जो शहीद न हुआ हो? क्यों शहीद हुए थे? अगर इत्तेहाद होता भाई, अरे भाई गले लगे अकीदे पर, अकीदे पर इत्तेहाद नहीं होता। दूसरा, आपने इत्तेहाद को समझा तमाम मुल्क के लिए, हर मजहब के मुल्क के लिए, दो अल्फाज है कुरान में, इफ्तराक इत्तेहाद, इफ्तराक इत्तेहाद, इत्तेसाल इंफिसाल। मुझे हां दुनिया में तुझे मौका नहीं मिलता, बाहर जाता हूं तो चंद शिया होते हैं जिनसे मैं बात करता हूं, हुसैन के सदके में मैंने पूरी दुनिया देखी है। मैं इसका कितने अल्फाज हैं, इन्फिसार इत्तेसाल इफ्तराक इत्तेहाद। इत्तेसाल की जिद है इन्फिसार, इफ्तराक की जिद है इत्तेहाद। हम गले मिले,
जब जिस्म जिस्म से मिले यह है इत्तेसाल। दिल में कितना ही भूस क्यों ना हो, सही गले मिले थे बड़ी मोहब्बत है। अरे तुम्हें क्या मिले, जिस्म मिला है दिल नहीं मिली, ये इत्तेसाल है, इत्तेसाल है। और जिस्म अलग हो गया अब यह है इंसान। इफ्तराक अज़द है इत्तेहाद, नहीं इफ्तराक हत्ता यर्दा अल हुज़ूर। असल में कुरान में और आले मुहम्मद में इफ्तराक नहीं है, इत्तेहाद है। कुरान में और अहल बैत में इत्तेहाद है। इत्तेहाद होता है दिल का, इत्तेहाद होता है दिल का। जो मेरी दिल में वो मलंग के दिल में, जो मलंग का दुश्मन वो मेरा दुश्मन, जो मलंग का दोस्त वो मेरा दोस्त, जो कुरान का दोस्त वो अहल बैत का दोस्त, जो अहल बैत का दोस्त वो कुरान का दोस्त, जो कुरान का दुश्मन वो अहल बैत का दुश्मन, जो अहल बैत का दुश्मन वो कुरान का दुश्मन। अब मुझे हुर बड़ा गुनहगार था, जब हुसैन करबला में आए, हुसैन करबला में आए तो हुसैन के घोड़े का लगाम हुर ने पकड़ा था, हुर ने पकड़ा था तो हुर खुद कह रहा है कि जब मैंने घोड़े का लगाम पकड़ा था तो मैंने देखा कि एक मामल से रोने की आवाज आई, मामल से रोने की आवाज आई। हाँ मेरे दोस्तों, ये हुर वो था, ये हुर वो था, बड़ा गुनहगार था। लेकिन खुद रवायत करता है कि दसवीं मुहर्रम को मैं परेशान बैठा था, इतने में जनाब मेरी बेटी आई और कहा, बाबा इन गरीबों ने तुम्हारा कौन सा गुनाह किया है, बाबा इन गरीबों को आपका अपने पानी क्यों बंद किया है, बाबा इनके आप मारने के पीछे क्यों पड़े हैं। कहा, बेटा आपको कैसे पता चला। कहा, बाबा आज शाम को मैं खेलते खेलते इन गरीबों के खैमे में पहुंच गया, बाबा आज शाम को खेलते खेलते मैं गरीबों के खैमे में पहुंच गई। बाबा एक बीबी थी जिसका नाम ज़ैनब था, उसने मुझे गले लगाया, आओ मेरे भैया की बेटी, आओ मेरे भैया की बेटी, आओ मेरे भैया की बेटी। और बाबा फिर मैं जो आगे चला, बाबा एक नौजवान था जिसका नाम अकबर था, उसने कहा, आओ चचा हुर की बेटी। बाबा उसने मुझे बुंदे बनाए, मुझे कपड़े दिए, बाबा उन्होंने तुम्हारा कसूर कौन सा किया। हुर खुद कहता है कि जब मैंने फजर की नमाज पढ़ी तो किसी बीबी की आवाज आ रही थी, हुर मैं जहरा ने तुम्हारा कौन सा गुनाह किया है, हाँ हुर मेरे हुसैन ने तुम्हारा कौन सा गुनाह किया है। हाँ मेरे दोस्तों, ये हुर आया। लेकिन जैसे ही हुर आया दूर से निगाह पड़ी जनाब अब्बास की, इधर जनाब अब्बास ने देखा, जनाब अब्बास उठे, हुसैन ने कहा, भैया जोश न करना, मेरी तरफ से सलाम करना। हाँ मेरा भैया आ रहा है। मेरे दोस्तों अकबर का। जब ये बात जनाब ज़ैनब को पहुंची तो आनू मोहम्मद को, जाओ कहना, मामा तुम्हें सलाम करती थी, मामा कहकर पुकारना, मामा अम्मा तुम्हें सलाम करती थी। मेरे दोस्तों, जब आनू मोहम्मद ने कहा जनाब को, मामा तुम्हें अम्मा सलाम करती थी, रो कर कहा, बतूल की बेटियां इतनी गरीब हो गई, आज मैं गुलाम को, गुनहगार को भैया कहकर पुकारती हूँ। हाँ मेरे दोस्तों, हुसैन ने कहा, हुर मैंने तुम्हें माफ किया, हुर मैंने तुम्हें माफ किया। हाय करीम की बेटी। हुर ने कहा, मौला मैंने बड़ी गुस्ताखी की थी, जब मैंने आपके घोड़े के लगाम में हाथ डाला था तो इसी बीबी की रोने की आवाज आई थी। मौला जब तक जहरा की बेटी माफ नहीं करेगी मुझे इत्मीनान नहीं होगा। दरमियान में कनात लगी, बाहर हुर है, अंदर जनाबे ज़ैनब है। जैसे हुर भैया ज़ैनब का सलाम। और हुर भैया माफ करना, मदीना होता तो पानी पिला,
भैया दूसरा ताया है जब मेरे खेमे में पानी नहीं है, खाने का सामान नहीं है, खाने का सामान नहीं है। तो उस वक्त आया, अगर मदीना होता मैं आपको खाना खिलाती, मैं आपको पानी पिलाती। भैया हूँ मैं ज़ैनब, और तो कुछ नहीं कर सकती, लेकिन तुमसे वादा करती हूँ कि जब तू घोड़े से गिरेगा मैं बाल खोल के तुम्हारा मातम करूंगा। हाँ मेरा भैया मारा गया, हाँ मेरा भैया मारा गया। हाँ हुर का एक बेटा जिसका नाम तारीफ ने अली लिखा है, हुर का एक बेटा था जिसका नाम तारीफ ने अली लिखा है। पहले वो शहीद हुआ, पहले वो शहीद था, पहले बेटे को जाओ तुम शहीद हो। जब जनाब हुर का बेटा जनाब अली शहीद हुआ है, तो जनाब हुर ने अपने बेटे को लिया और कहा मौला मैं अपने बेटे को दफन करता हूँ। कहा हुर तुम्हें शरीयत का पता नहीं, बाप अपने बेटे को दफन नहीं, और मुझे तो मैं तेरे बेटे को दफन करूं। मैं कहता हूं मौला हुसैन तू कितना गरीब है कि कोई नहीं था असगर को दफन कराने वाला, आपके हाथों पर असगर था, आओ मेरे ला।